2021 का रिंग बर्ड। मादिया दोनों अंडे देती है माशाल्लाह। माशाल्लाह योकोहामा की मादा 2021 के रिंग बर्ड की फीमेल है माशाल्लाह, रेड सैडल कलर में माशाल्लाह। माशाल्लाह से एक वाइट योकोहामा लार्ज की फीमेल है 2021 के रिंग की, और एक माशाल्लाह रेड सैडल में। सिरामा का ट्रायो माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी में, आउटस्टैंडिंग माशाल्लाह। माशाल्लाह 3 फीमेल्स, 2 ब्लैक मोटल्ड और एक गोल्डन लेस की फीमेल है माशाल्लाह, पॉलिश की, बहुत अच्छी क्वालिटी, इंपोर्टेड बर्ड है माशाल्लाह, 2021 के बर्ड है माशाल्लाह। माशाल्लाह लेमन पॉलिश का पेयर। वो छुड़वाना यार। उनको थोड़ा आगे चला देना ज़रा। लेसिंग भी बहुत प्यारी है, लेसिंग खूबसूरत है इनकी माशाल्लाह। मादियाँ माशाल्लाह एग लेइंग कर रही हैं।
माशाल्लाह स्प्लैश सिल्की। इसको थोड़ा सा मूव कर देना यार।